एक कबूतर रेगिस्तान में एक पेड़ पर रहता था। एक दिन कबूतर ने रेगिस्तान के किनारे पर एक मछली को देखा जो पानी के बिना परेशान थी। कबूतर ने उसे उठाया, एक गड्ढा खोदा और उसमें बहुत सारा पानी भर दिया। फिर उसने मछली को पानी में डाल दिया। मछली बहुत खुश हुई। लेकिन एक दिन जब कबूतर लकड़ी काट रहा था, एक बड़ा बाज आया और मछली को ले गया। कबूतर रोने लगा क्योंकि इसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया था।